हाँ हाँ, चलो जी अब करेंगे प्राणायाम। वेरी गुड, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने बहुत अच्छे तरीके से एक्सरसाइज की आज। कहीं सर्दी लग रही है आपका? इस एक्सरसाइज को करने के बाद में सर्दी भी नहीं लगती है। वेरी गुड, बस चेहरे पर प्रसन्नता होनी चाहिए सुभाष जी। हम आपके अंदर बहुत परिवर्तन देख रहे हैं, आमूल चूल परिवर्तन है। सीधे बैठेंगे, केवल केवल 30-30 बार करेंगे, तीनों की जाए। सांस भरते हुए ऊपर, बनारस के घाट पे देखा था मैंने, एक बुढ़ा इस तरह से करता हुआ। मका भाई तो कमाल की एक्सरसाइज है, मैं तो पकड़ लूं फिर वहीं से। मेरा जो एंटीना है वो तुरंत कैच कर दे बगा, या तो एक्सरसाइज जानता है इसकी भाई। और वो भी वहीं से सीखा था दोनों चीज से। हाँ, सूर्य वेदी चंद्र वेदी। मुट्ठी बंद करेंगे, श्वास बढ़ते हुए। नाक पर अधिक जोर न लगावे, गले से ले सांस। मुट्ठी बंद करने पे, खोलने पे ध्यान रहना चाहिए आपका। ऊपर जाते हुए मुट्ठी खोलेंगे, नीचे लाते हुए मुट्ठी बंद करेंगे। पूरा ध्यान, थोड़ी गर्दन को ऊपर उठा ले। पसीना नहीं है, 30 बार और करो। रुक जाएंगे। शांत बैठ जाए, बिल्कुल अपनी सांसों को देखें। पूरे शरीर में होने वाली हलचल पर ध्यान दें। बताओ कहां से हार्ट ब्लॉकेज हो जाएगा, कहां से कब्ज रहेगी, कहां से हमारी चेस्ट कमजोर रहेगी। लाजवाब क्रियाएं हैं ये तीनों ही। शांत होकर सांसों पे ध्यान दें। अब करेंगे कपालभाति। गले से करनी है।
सांस को बाहर छोड़ते रुक जाए ना। शांत बैठे। अब करेंगे अगली सांस के लिए। सांस को पहले भर लें। दस बार कम से कम चलना चाहिए पेट। मूल बंद लगा के रखेंगे, उड़ियान बंद, जालंधर बंद। ओम। आज टैपिंग करेंगे। क्या भाग गए हो डॉक्टर साहब यहाँ? नहीं, मैंने कई बार बता लिया, याद रहना चाहिए आपके। आप तो डॉक्टर हैं। हाइपोथैलेमस ग्लैंड। हाँ, वेरी गुड, आंसर सही आया। उसके लिए क्लैपिंग हो जानी चाहिए। मेमोरी कंप्यूटर से नहीं आती, मेमोरी को रिकॉल करने के बाद आती है। अगर हम सारा का सारा आजकल के बच्चे जो है नहीं तो कमजोर होते जा रहे हैं, दिमाग से काम लेते नहीं, ना जोड़ते ना घटाते, ना मतलब गुणा करते ना भाग करते, कहाँ से फिर मतलब ये तो सोचे करना है, ये कर देगा। लेकिन मशीन तो एक दिन खराब भी हो सके किसी एंड टाइम पर। एंड टाइम पे खराब हो गया, आपका दिमाग काम नहीं करता, तो इसका मतलब बैटरी ठाली नंबर आओगी गोल अंडा। बड़ा शून्य बड़ा शून्य बड़ा शून्य। तो इसलिए मतलब अपने दिमाग का ही प्रयोग ज्यादा करना चाहिए, हाथ पैरों का प्रयोग करना चाहिए। जिम में सारे के सारे औजार धरे, वहाँ इंस्ट्रूमेंट धरे, सारे एपरेटस है, लेकिन क्या फायदा उनका? उसका यूं ही नहीं पता वो कितना जोर लगवाते शरीर पे। और हमें जब अपने हाथ से पैरों से करते हैं, दिमाग से करते हैं, तो फिर हमें पता भाई एक लिमिट है, एक लिमिट पे जाकर हम रुक जाते हैं। लेकिन लोगों ने ट्रेंड बना लिया, पैसा कमाने का कितना बढ़िया धंधा है, वहां सप्लीमेंट दे दे, ये खा वो खा, सुबह वो अपने घर वालों की बात मानते नहीं, कहना डाइट में अब ये लेना, अब ये लेना, अब दोपहर तक ये लेना, दोपहर से पहले सूप लेना, फलाना लेना, बस अपना वो तो फिर ऑटोमेटिकली स्वास्थ्य ठीक हो जाएगा। हमें तो अपने आप, जब परमात्मा ने दिमाग दिया तो इसका प्रयोग करना चाहिए। खैर, उसके बाद में अब हम करेंगे टैपिंग। कौन सा भाग है डॉक्टर साहब? ये गलत, हाइपोथैलेमस। हाइपर नहीं, हाइपर और हाइपर तो दो शब्द हो गए। हाइपर का मतलब है आवश्यकता से अधिक हो जाना, और हाइपो का मतलब है आवश्यकता से कम हो जाना, यानी नॉर्मल स्थिति को लांग जाना, या तो ऊपर की या नीचे, कुछ हाइपर और हाइपो कहते हैं। मालियो जी के समझाएंगे। हाइपर हो गया, ब्लड प्रेशर बढ़ जा जब हाइपर हो जा, जब लो हो जा तो हाइपो हो जा। हाइपोथैलेमस ग्लैंड यहाँ है, पिट्यूटरी ग्लैंड, पीयूष ग्रंथि, मास्टर ग्रंथि कहते हैं उसको, वही सारे शरीर को कंट्रोल करती है, सारी जितनी भी है। यहाँ से देखो, ये तरीका इसका, यहाँ कान पास लगा, बीच वाली उंगली को ऊपर उठा लिया, यहाँ दोनों को मिला लिया, और जहां पे यह धीरे से आके मिलती है वो हाइपोथैलेमस ग्लैंड का पॉइंट है। याद दबा इसे, ऐसा ऐसा मत मारो, ये उंगलियों को ये टिप लगने चाहिए आगे से। हाँ, ये वेरी गुड, करिए।
बाल उड़ते हुए को रोक देती है ये एक्सरसाइज। देखो बाल अगर सफेद होने शुरू हो गए उनको भी वहीं पर रोक देगी। आंख बंद करके तो सारी चीजों में ही मजा आवे। ध्यान के जितने भी काम है ना वे सारे के सारे। अब तुम्हारे मौके नाम है साहब सिंह ने आंख बंद करना शुरू कर दिया। इसके बाद में यहाँ लिया है माथे पे। दरोगा जी ये तो उस बात को समझते नहीं होंगे, लेकिन हमारे आपके जमाने के सुभाष जी और योगेंद्र सिंह को भी पता होगा दोनों को। जिस टाइम पे बैल जो है उसमें कांटे में चला रहता ना, पैरी में चलाया करते, और उसके बाद में उसके जो खुर थे नहीं बिल्कुल मतलब ऐसे हो जाया करते लाल। पहले खुरी वगैरह भी कम बंधवाया करते। न्यू कह के अगर सावन के महीने में यानी जून के महीने से यदि अगस्त सितंबर के महीने में भी बैल के वो याद आ जाता था नहीं तो रूम पाट जाया करता, जुगाड़ी छोड़ देता। हाँ तो साहब सिंह कैसी चीज याद ना दिलवाओ। हाँ फिर गड़बड़ हो जा चेहरे पे नाक के पास। अच्छा कोई बात नहीं, चेहरे को थोड़ा ऊपर उठा दे। दुनिया की महंगी से महंगी क्रीम लगाओ और उसके बाद में फिर ये टैपिंग करो। वो क्रीम एक तरफ है, ये टैपिंग उससे ज्यादा ग्लो लाएगी इतनी। और जो जुरिया है ना तो टैपिंग ही कम गर्दन पे पिछली तरफ जहां गड्ढे हैं वहां पे। अच्छी तरह से उंगलियां ढीली करके टाइट करके नहीं चलानी। आपकी हथेली का कोई रोल नहीं है इसमें, केवल उंगलियां उंगलियां चलाए। और पीछे ले जाओ हाथों को कमर पे, दाएं बाएं। यहां बहुत तनाव होता है, यहाँ का तनाव ही मस्तिष्क में ज्यादा गड़बड़ करता है। यहाँ तनाव रहना नहीं चाहिए। जब भी तनाव हो कंधों में और गर्दन के पिछली तरफ तो उसको इसी तरह से ठीक कर लिया जाए। हाथों को ऐसे क्रॉस कर ले गर्दन के नीचे। यहां से असलियों पे जितने भी खांसी के इसके पॉइंट है ना, ये सारे के सारे जो हमारे जो बटन है ना, ये दो जहां दोनों असलियां आके मिलती है दोनों ये गर्डिल, तो उसको तो इस यहाँ पे उंगलियों से टैपिंग करना ऊपर यहाँ ऐसा। फिर इसके बाद में यहाँ क्रॉस करके दोनों, यहाँ भी दो पॉइंट है जहां पे मतलब हवा है ये मिलते हैं दोनों। एक्यूप्रेशर पॉइंट है, बहुत कमाल के। यहां से बाहर की तरफ ले लो और पूरी बॉडी की करेंगे। हाथ बदल कर लो, नीचे की तरफ को कर लो, जो स्कैपुला हड्डी है उसकी तरफ को। यहां से फिर यहां जो साइड में है। हाँ, नहीं कोई बात नहीं, तो असर तो जाएगा। आपको उंगली चलानी है, ये नहीं चलानी पर जैसा आपने वो करो ना उसमें ये चलानी बस। ये जैसा वो ढोलक वाला हो ना तो उसकी ये नहीं चलती, यही चले बस। साइड में पीछे की तरफ ले जाओ, थोड़ा आगे की ओर झुकते हुए ऊपर की ले जाओ, ऊपर की ओर ले जाओ, कमर पे यहां तक हाथ जा सकता है। यहां से पीछे की ओर ऐसे दाएं बाएं। इस पर बेलन का प्रयोग भी कर सकते हैं घर में। पेट पे बेलन का प्रयोग करोगे तो सारी चीजें है। बेलन, हाँ, जो रोटी बेलने का हो ना उसको लेकर नहीं, इस पे से यहाँ पेट पे। यहां से ऐसे जबरदस्त
वाइब्रेशन होना शुरू हो जाता है पूरे शरीर में। पैरों को खोल ले, अंदर की ओर, बाहर की ओर, बाहर की ओर ले जाए, यहां ले आए, बाहर की ओर, पंजे, एड़ियां, तलवे, सात एक हो गए, टाइम भी हो गया है। हाँ, शाम के बाद सारी एक्सरसाइज एक तरफ। और ये बीमार से बीमार, कमजोर से कमजोर। कोई यूं कर लगा साइड इफेक्ट है कि नो साइड इफेक्ट, कोई साइड इफेक्ट नहीं इसका। अब सांस बढ़ते हुए ओम शांति, अंतरिक्ष शांति, पृथ्वी शांति, रापे शांति, औषधय शांति, वनस्पतय शांति, विश्वे देवा शांति, ब्रह्म शांति, सर्वगम शांति, शांतिरेव शांति सामा शांतिरेधि। ओम शांति शांति शांति। वंदे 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 वंदे। सभी को नमस्कार, प्रणाम। आपका दिन मंगलमय हो।